Good morning, students. In this video, we are going to talk about angular momentum. Angular momentum, it is also called movement of linear momentum, means the role which is played by the linear momentum in the translatory motion, same role is played by angular momentum in the rotatory motion. Now, the angular momentum, it is defined as the product of linear momentum and its distance, perpendicular distance from axis of rotation. The angular momentum, it depends upon two quantities. One is the linear momentum and second is the direction of perpendicular distance of the momentum from axis of rotation. Now let us derive an expression for this. Now the angular momentum, it is denoted by L, and we have defined it ki it depends upon two things. One is linear momentum and other is the perpendicular distance of the direction of momentum from the axis of rotation. Here in the diagram, we have shown a point A whose position vector is r and the momentum is acting at certain angle theta with the direction of r. This angle is theta. We have to consider the perpendicular distance of the direction of momentum from axis of rotation. This axis, y axis, is our axis of rotation, and from the axis of rotation we have considered this perpendicular distance d. So as shown in the diagram, our linear angular momentum depends upon the distance d and the momentum p. Now at this point, these two angles are vertical opposite angles, so both are angle theta. Now we are considering the right angle triangle OAB. In right angle triangle OAB, the side opposite to angle theta, that is D, it is the perpendicular side. D is the perpendicular side, and 90 ke opposite side R, that is the hypotenuse. And we know that the ratio of perpendicular upon hypotenuse, it is sine theta. Means D upon R can be written as sine theta. Or d ko we can write r sine theta. Now let us substitute this value in our first equation, that angular momentum is given by p. Instead of d we will put r sine theta. Now in vector form we can write this equation as, in vector form it can be written as L is equals to r vector cross p vector. It means the direction of angular momentum is perpendicular to both r vector as well as p vector, and is given by L is given by r cross p. In scalar form we can write it as simply r into p, or we can write it, the momentum is given by the product of mass into velocity. So we usually express L as mvr. So in scalar form, angular momentum is given by mvr. We can write it like this when sine theta is equals to 1. Jab theta ki value 1 hoegi, means theta 90 hoega. So us situation mein theta 90 means r perpendicular to momentum hoega. तो हमारे पास एंगुलर मोमेंटम, वी कैन एक्सप्रेस एल एज एम वी आर. इन द स्केलर फॉर्म वी कैन एक्सप्रेस इट लाइक दिस ओनली. सो दिस इज द एंगुलर मोमेंटम. नाउ वी आर गोइंग टू डिराइव अ रिलेशन बिटवीन टॉर्क एंड एंगुलर मोमेंटम. लेट अस डिराइव अ रिलेशन बिटवीन टॉर्क एंड एंगुलर मोमेंटम. Now students, in the translatory motion, instead of torque we use force, and instead of angular momentum we have linear momentum. Now these quantities are related to each other in accordance with the Newton's second law, that force is proportional to rate of change of momentum. In the same way, we are going to relate here
torque and angular momentum. We have to find the relation between torque and angular momentum here. Now, let us start the derivation. We will start by the relation L is equals to R cross P. We know that angular momentum is given by the cross product of R vector and the P vector. Now, differentiate both sides. We have to consider the derivative on both sides. Let us differentiate both sides of the equation. Now, taking the derivative, what we get here? It's dl by dt. Now, on the right hand side, we have two terms and we are going to use here product rule. Product rule, we have studied in basic mathematics. Product rule says if we have two functions of x in the product and we have to take the derivative, then first function will be written as such. We will take the derivative of the second function, plus then second function is written as such and we will take the derivative of the first function. So we are going to use this product rule here. Agar do terms hamari multiplication mein hai, to hum product rule apply karte hain. For example, agar hamare paas term hue ki y is x square like sin x, so we have to take the derivative, then dy by dx will be given by, ek baar hum x square ko aise hi rakhenge, sin x ka derivative lenge, second time hum log x square ka derivative lenge aur sin x ko humne aise hi rakhna hai. So ek baar ek term ka derivative, dusri baar second term ka derivative. Now derivative of sin x is cos x and the derivative of x square is 2x. So in this way we can solve the derivative for the two terms in the product. Now we are going to apply this rule over here. Here the two terms are in product. So ek baar first function aise hi rakhna hai and we write dp by dt plus फिर सेकेंड फंक्शन का डेरिवेटिव लिया और फर्स्ट टर्म को एज सच रखा. व्हाइल टेकिंग द डेरिवेटिव यू हैव टू टेक केयर कि जब तो हमारे पास स्केलर्स हैं, जैसे यू और वी टर्म्स हैं, स्केलर्स वी कांट से स्केलर्स, जब हमारे पास कोई मैथमेटिकल क्वांटिटीज हैं तो हमने एक बार यू को बाहर रखा, एक बार वी को, हम सीक्वेंस इंटरचेंज कर सकते हैं. लेकिन जब हमारे पास क्रॉस प्रोडक्ट है तो आर क्रॉस पी को हमने आर क्रॉस पी ही रखना है. Because जो we have studied in the cross product की जो a cross b है that is not equal to b cross a. तो हमने अपने derivative का sign accordingly लगा लिया. एक बार हमने derivative का sign second term में लगा लिया, एक बार हमने derivative का sign first term में लगा लिया, लेकिन हमने जो sequence है terms का sequence को हमने change नहीं करना, क्योंकि a cross b b cross a के equal नहीं होता. Now here we are using the fact that हमारे पास ये जो equation है rate of change of momentum, we know it is equal to force. So using, एक तो हमने ये equation यहाँ पे use की, using dp by dt equal to f and moreover dr by dt rate of change of displacement is velocity. Also momentum को we can write mass into velocity. Mass scalar quantity है तो वेक्टर साइन सिर्फ वेलोसिटी पे आएगा. तो ये तीन इक्वेशंस हम यहाँ पे अब यूज कर रहे हैं. तो व्हाट वी विल गेट, वी विल गेट डीएल बाय डीटी आर क्रॉस एफ प्लस वी वेलोसिटी क्रॉस एम वी. मोमेंटम को हमने एम वी यहाँ पे पुट कर दिया. नाउ इफ वी कंसीडर दिस प्रोडक्ट, मास इज अ स्केलर क्वांटिटी, क्रॉस प्रोडक्ट इज वी क्रॉस बी. जब दो सिमिलर क्वांटिटीज में क्रॉस प्रोडक्ट है, इसका मतलब है वी और वी में एंगल कितना होएगा, जीरो. वी का मैग्नीट्यूड, एंगल दोनों में क्या है, वेलोसिटी का वेलोसिटी के साथ एंगल जीरो डिग्री, दोनों के डायरेक्शन सेम है. एंड वी नो दैट साइन जीरो डिग्री इज जीरो, मीन्स ये सारी टर्म जो है वो हमारी क्या बन जाएगी, जीरो. एंड वी आर लेफ्ट विद आर क्रॉस एफ. तो वी हैव स्टडीड दैट tau is given by torque, tau is given by r cross f. So we are substituting here. So hamare paas relation kya aayega, dl by dt
is equals to torque. So this is our relation between torque and angular momentum. Now look, force or momentum, linear momentum में भी हमारे पास same relation था. सिर्फ difference क्या है? Force की instead of force we have the term torque here, and instead of linear momentum we have angular momentum here. So these relations are just like the relations we have studied in the translatory motion. यहाँ पे हम लोग angular मोशन वाली टर्म्स यूज कर रहे हैं. एंगुलर मोमेंटम है, टॉर्क है, तो रिलेशन भी उसी टर्म्स में हमारे पास आया है. टॉर्क इज गिवन बाय dl बाय dt. नाउ वन मोर कॉन्सेप्ट इज देयर, दैट इज कॉल्ड इक्विलिब्रियम ऑफ रिजिड बॉडीज. अ रिजिड बॉडी वी हैव स्टडीड अर्लियर, ये रिजिड बॉडी पे कोई फोर्स अप्लाई करे तो रिजिड बॉडी के जो इंडिविजुअल पार्टिकल्स हैं उनमें डिस्टेंस चेंज नहीं होता. अब जो रिजिड बॉडी है दैट इज कैपेबल ऑफ हैविंग टू टाइप्स ऑफ मोशन. रिजिड बॉडी की दो तरह की मोशन हो सकती है, इज कैपेबल ऑफ ट्रांसलेटरी मोशन, उसकी ट्रांसलेटरी मोशन भी हो सकती है, या उसकी रोटेटरी मोशन भी हो सकती है, दोनों, या दोनों का सम भी हो सकती है. जो रिजिड बॉडी है दैट हैव ट्रांसलेटरी मोशन प्लस रोटेटरी मोशन, फॉर एग्जाम्पल सिलेंडर रोलिंग ऑन अ फ्लोर. सिलेंडर एक रिजिड बॉडी है. सिलेंडर, अगर एक सिलेंडर रोल कर रहा है फ्लोर पे, ऑन फ्लोर, तो सिलेंडर की लीनियर मोशन भी हो रही है, सिलेंडर एक लीनियर डिस्टेंस भी कवर कर रहा है, प्लस सिलेंडर एक ट्रांसलेटरी मोशन भी उसकी हो रही है, साथ साथ में सिलेंडर रोटेट भी कर रहा है. रोटेट करता हुआ सिलेंडर जा रहा है तो वो कुछ लीनियर डिस्टेंस भी कवर करेगा, प्लस वो कुछ रोटेशन भी उसकी हो रही है. नाउ एनी बॉडी इज सेट टू बी इन इक्विलिब्रियम. इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है? जनरली अब तक हमने पढ़ा था इक्विलिब्रियम मीन्स व्हेन सम ऑफ ऑल फोर्सेस इज जीरो. सभी फोर्सेस का सम जो बॉडी पे एक्ट हो रही है अगर वो जीरो हो जाता है तो वी सेट द बॉडी इज इन इक्विलिब्रियम. बट फॉर रिजिड बॉडी, रिजिड बॉडी की दो तरह की मोशन है, रोटेटरी भी है, तो कंडीशन क्या होगी? एक तो सभी फोर्सेस का सम जीरो होना चाहिए, दूसरा सम ऑफ ऑल टॉर्क्स, जो टॉर्क एक्ट हो रहे हैं सभी टॉर्क्स का सम भी क्या होना चाहिए? जीरो होना चाहिए. अगर ये दोनों कंडीशंस फुलफिल होती हैं देन वी से रिजिड बॉडी इज इन इक्विलिब्रियम. तो इक्विलिब्रियम हम कब कहेंगे? जब sum of all the forces, ये summation sign means sum of all forces is zero and sum of all torques is zero, then we say the rigid body is in equilibrium. We will have numericals based on this fact on the equilibrium of rigid bodies. Now let us solve a numerical based on this equilibrium of rigid body. Now let us solve a question. Here we have given a metal bar 70 cm long and 4 kg in mass is supported on two knife edges placed 10 cm from each end. A 6 kg weight is suspended at 30 cm from one end. Find the reactions at knife edges. Assume the bar to be uniform cross section and homogeneous. G ki value that is given to us. Now look what is given in the question. We have given that we have a metal bar. एक metal bar है जो कि 70 centimeter long है और इसको दो knife edges पे support किया है जो कि end से 10 centimeter दूर है. एक knife edge left end से 10 centimeter दूर है, दूसरी knife edge दूसरे end से 10 centimeter distance पे है और एक weight को 30 centimeter पे अटैच किया गया है. अब देखो जो रॉड है वो 70 सेंटीमीटर है, इसका मिड मींस 35 सेंटीमीटर पे हमारे पास जो इसका वेट है वो एक्ट होएगा डाउनवर्ड. जो वेट है हमने पढ़ा था, एक रिजिड कोई बार है हमारे पास, तो बार का सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होएगा? जहाँ पे उसका ज्योमेट्रिकल सेंटर है. तो ज्योमेट्रिकल सेंटर से जो रॉड का वेट है, मेटल बार का वेट है, वो डाउनवर्ड एक्ट होएगा. और ये जो एंड से मिड पॉइंट हमारा टोटल लेंथ 70 है, तो दिस विल बी एट डिस्टेंस ऑफ 35 सेंटीमीटर. अब एंड से
30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे एक वेट हैंग किया है, वेट हैंग किया है, लेट इट बी डब्ल्यू डैश, और ये वेट डब्ल्यू डैश 6 kg का वेट यहाँ पे ऐड किया, 6 kg का। और अगर हमें इसको न्यूटन में चेंज करना होए तो 6g, जी की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है 9.8, तो हम 10 नहीं लेंगे, तो रॉड का जो वेट है वो 4g किलोग्राम है मास, तो हम वेट क्या बन जाएगा, 4 × g, जी मीन्स ग्रेविटी के साथ हमने इसको मल्टीप्लाई कराया है, और हमें फाइंड आउट करनी है रिएक्शन एट द नाइफ एजेस। अब जो वेट है वो डाउनवर्ड एक्ट हो रहा है, तो जो रिएक्शंस हैं नाइफ एज पे, जो रिएक्शंस आएंगे दे विल बी इन द अपवर्ड डायरेक्शन। ये एक एज पे रिएक्शन आ गया, लेट अस सपोज इट इज R1, ये सेकंड एज पे रिएक्शन आ गया, लेट अस सपोज इट इज R2, और एंड से ये जो रिएक्शंस हैं वो 10 सेंटीमीटर पे एक्ट हो रहे हैं, और जो ये वेट है डब्ल्यू डैश वो एंड से 30 सेंटीमीटर पे है, इसका मतलब मिड पॉइंट से जो गैप है उसका 5 सेंटीमीटर है। सो दीज आर द वेरियस फोर्सेस जो कि हमारे पास है। हमारे पास कौन कौन सी फोर्सेस एक्ट हो रही है, एक तो डब्ल्यू डाउनवर्ड डायरेक्शन में, डब्ल्यू डैश डाउनवर्ड डायरेक्शन में, R1 R2 अपवर्ड डायरेक्शन में, फोर फोर्सेस आर देयर। अब हमने इन चारों फोर्सेस की वजह से जो हमारा ये केस है हम सॉल्व करेंगे, इसमें हम दो तरह का इक्विलिब्रियम लेंगे। ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम के लिए अपवर्ड डाउनवर्ड फोर्सेस को इक्वल करेंगे, और रोटेशनल इक्विलिब्रियम के लिए क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क को हम इक्वेट करेंगे एज इन अकॉर्डेंस विद प्रिंसिपल ऑफ मूवमेंट्स। नाउ जस्ट सी फॉर ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम। ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम का मीनिंग क्या है कि टोटल फोर्सेस का सम क्या होएगा, जीरो। अब डाउनवर्ड फोर्सेस कौन सी है, डब्ल्यू प्लस डब्ल्यू डैश। अपवर्ड फोर्सेस कौन सी है, R1 प्लस R2। नाउ दिस इंप्लाइज R1 प्लस R2 को हम क्या लिख सकते हैं, डब्ल्यू इज 4g एंड अवर डब्ल्यू डैश इज 6g, तो 10 × g, g इज 9.8, हमारे पास ये एक इक्वेशन बन गई। नाउ कंसिडरिंग द रोटेशनल इक्विलिब्रियम। रोटेशनल इक्विलिब्रियम मीन्स हमें सभी टॉर्क्स का जो सम है वो जीरो करना है, इक्वेट करना है टॉर्क्स को, या टोटल टॉर्क जीरो कह दो या क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क को हमने इक्वेट करना है। नाउ लुक, जो R2 है उसकी वजह से, R2 अपवर्ड एक्ट हो रहा है उसकी वजह से रोटेशन किधर होएगी, एंटी क्लॉकवाइज। R1 की वजह से रोटेशन किधर होएगी, क्लॉकवाइज। W डैश है जो वो लेफ्ट हैंड साइड पे है, उसकी वजह से भी रोटेशन किधर होएगी, एंटी क्लॉकवाइज। और जो W फोर्स है वो सेंटर पे ही एक्ट हो रही है, तो एक्सिस ऑफ रोटेशन, पॉइंट ऑफ रोटेशन से W का जो डिस्टेंस है वो जीरो है। तो जब हम टॉर्क कंसिडर करते हैं तो वी कंसिडर फोर्स इंटू डिस्टेंस। डिस्टेंस कहाँ से लेना है, एक्सिस ऑफ रोटेशन से। तो W का एक्सिस ऑफ रोटेशन से, इस पॉइंट ऑफ रोटेशन से जीरो क्या है, डिस्टेंस क्या है, जीरो है। तो W की वजह से कोई भी टॉर्क एक्ट नहीं होगा, तो हम यहाँ पे यूज करेंगे एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट्स इज इक्वल टू क्लॉकवाइज मूवमेंट्स। वी विल यूज दिस क्लॉकवाइज मूवमेंट्स। नाउ एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट्स, लुक एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट्स हमारी दो हैं, एक W डैश है, W डैश, W डैश का डिस्टेंस कितना है, 5 सेंटीमीटर, मैं सीधे डिस्टेंस की वैल्यू पुट कर रही हूँ, प्लस सेकेंड एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन कौन सी है, R2 की वजह से, R2 का ये डिस्टेंस 10 है, तो सेंटर से डिस्टेंस कितना रह गया, टोटल डिस्टेंस इज 35, तो ये डिस्टेंस आ गया हमारा 25 सेंटीमीटर। 25, दीज टू मूवमेंट्स आर एंटी क्लॉकवाइज। नाउ अवर क्लॉकवाइज इज R1, और R1 का भी सेंटर से डिस्टेंस कितना है, 25 सेंटीमीटर है। ऑल डिस्टेंसेस आर इन सेंटीमीटर। अगर हम मीटर में चेंज करते हैं तो दोनों साइड 100 से डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट हमारा सेम रहेगा, तो उसको चाहे आप चेंज कर लो चाहे नहीं कर लो, जो रिजल्ट है वो हमारा सेम रहेगा, क्योंकि दोनों साइड ही हमें 100 से इसको डिवाइड करना पड़ेगा। नाउ
हमें आर वन माइनस आर टू की वैल्यू हम फाइंड आउट कर लेते हैं। आर वन माइनस आर टू 25 इज कॉमन, डब्ल्यू डैश इंटू 5। आर वन माइनस आर टू विल बी इक्वल टू डब्ल्यू डैश हमारा 6G है, 6 × 9.8। नाउ इस 25 को हम दूसरी साइड डिवाइड कर देते हैं, तो इट्स 5 × 5 = 25। इसको वी कैन सॉल्व, तो आर वन माइनस आर टू ये इसको सॉल्व करके इट कम्स आउट टू बी अप्रोक्सीमेटली 12, 12 वैल्यू आएगी ये सॉल्व करके आपकी, 12 न्यूटन। नाउ यू हैव टू इक्वेशंस, वन फॉर आर वन प्लस आर टू, अदर फॉर आर वन माइनस आर टू। तो बाय सॉल्विंग दीज टू इक्वेशंस यू कैन इजिली सॉल्व आर वन एंड आर टू, एंड द अप्रोक्सीमेट वैल्यूज ऑफ आर वन एंड आर टू व्हेन यू विल सॉल्व इट, इट अप्रोक्सीमेटली कम्स आउट टू बी 55 न्यूटन एंड इट अप्रोक्सीमेटली कम्स आउट टू बी 43 न्यूटन। सो दिस इज द वे हाउ वी अप्लाई द कॉन्सेप्ट ऑफ द ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम एंड रोटेशनल इक्विलिब्रियम, एंड वी गेट द टू इक्वेशंस टू सॉल्व द टू वेरिएबल्स हियर आर वन एंड आर टू। सो इन दिस वे वी विल सॉल्व द न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन दिस कॉन्सेप्ट। थैंक यू।